अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज मैं आपको बताऊंगा कि प्रोसेसर किस तरह लगाते हैं। ठीक है, अब देखें, ये प्रोसेसर है मेरे हाथ में। Core i5 फोर्थ जनरेशन का प्रोसेसर है ये। ठीक है, अब इसको लगाते कैसे हैं मैं वो अब आपको बताने जा रहा हूँ। अगर आप इसकी लाइट थोड़ी यहाँ पर कम है, इस वजह से ये बिल्कुल इस तरफ इसका एक एरो है। ये देखें, इस तरफ ये वाला जो एरो है, हमें इस तरफ हमें प्रोसेसर को लगाना है। देखें, प्रोसेसर के अंदर भी एक एरो बना हुआ होता है। अगर आप देखें, ये वाला, ये जो मेरी उंगली है, इसके ऊपर एक एरो बना हुआ है, ये वाला। ठीक है, और ये जो पिन्स हैं प्रोसेसर की, जो स्लॉट है जिसके अंदर हमें प्रोसेसर लगाना है, इसके अंदर भी एक बिल्कुल एंड में ये एरो बना हुआ है, ये वाला। ठीक है, अब हमें इस तरह प्रोसेसर लगाना है कि बहुत ही एहतियात से ये लगा दिया हमने। ठीक है, अब हम इसको लगा देंगे वापस। ये फ़ैन असल में थोड़ा मैंने गलत रख दिया है, वरना फ़ैन इतना तंग करता नहीं है। ये इसको हम बंद कर देंगे। प्रोसेसर लगाते वक्त एक बात आप हमेशा याद रखें कि आपको रैम्स निकाल देनी है, क्योंकि आप रैम जब निकाल देंगे तो आप आराम से फ़ैन इस तरफ रख सकेंगे, वरना आपको फ़ैन बहुत तंग करेगा। ठीक है, अब इसको फिक्स करना है मुझे। जल्दी जल्दी टाइट करना पड़ेगा। एक साइड, फिर उसकी अपोजिट साइड। सॉरी, ठीक है फ्रेंड्स, मेरे पास ये रैम है तकरीबन 4 GB की।